हेलो स्टूडेंट्स, वंस अगेन वेलकम बैक टू योर ज्योग्राफी क्लास फॉर लेसन नंबर 6, प्रॉपर्टीज ऑफ सी वाटर. स्टूडेंट्स, वी हैव ऑलरेडी लर्न दैट सम आर द इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स विच अफेक्ट द सरफेस टेम्परेचर ऑफ ओशन करंट्स. दीज आर साइक्लोन्स, रेनफॉल, सी वेव्स, ओशन करंट्स, सेलिनिटी, पॉल्यूशन, कन्वेक्शनल करंट्स, सीजन्स एट्सेट्रा. We have learned about them already in the previous lecture. Today we are going to learn about salinity in detail. I told you that the whole of the earth is divided into various zones. These are various temperature zones, as sun rays are not equal. The distribution of sun rays or the intensity of heat of sun rays which is received on the earth is not equal. In equatorial region we can see that the distance is very less, sun rays are very perpendicular, therefore this region receives more heat. In compared to that, the temperate zone receives less heat because sun rays are slanting. And some of the part next to that, it is polar zones, these are more far away from the sun, so the sun rays are reaching there is very less, and even the intensity and heat received by the sun is also very low. According to this uneven distribution of temperature, salinity also affects. That means salinity is also uneven. At some places salinity is more and in some places it is very less. We obtain salt from seas and oceans, and the salt is used in the food we eat. Salt is also used for making various chemicals and medicines. Even it is used to preserve things for a longer period. Salt is also used in ice factories, even in ice cream factories also. And there are many more uses of salt which actually need us in our day-to-day life. That means salt is must for us. बहुत सारे हमारे ऐसे काम होते हैं जो salt के बगैर possible नहीं हैं. यू नो ना कि अगर हम देखिए सॉल्ट का अगर प्रोपोर्शन ही कम हो जाए हमारे खाने में तो कितना इफ़ेक्ट हो जाता है उसके टेस्ट पर. और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसमें सॉल्ट जो है वो टिपिकली यूज़ होता है, इफ़ सॉल्ट विल नॉट बी यूज्ड तो वो सारे प्रोसेस जो है पॉसिबल नहीं होते. फॉर एग्जाम्पल आइस फैक्ट्री जो है वो उसमें सॉल्ट की रिक्वायरमेंट होती है. बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती, पिकल वगैरह आपने देखा होगा जब बनाया जाता है घर में अचार या कोई चीज़ को अगर स्टोर करना होता है लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए, सो मोस्टली वी ऐड सॉल्ट इन दैट. ये जो फिशेस वगैरह होती है इनको भी अगर स्टोर करना होता है लंबे टाइम के लिए तो इनको भी जो है वो सॉल्ट लगा कर क्या कर दिया जाता है, स्टोर कर दिया जाता है. सो सॉल्ट इज़ वेरी बेनिफिशियल टू अस एक्चुअली. अपार्ट फ्रॉम दैट द ब्योन्सी ऑफ द सी वाटर इंक्रीजेज बिकॉज ऑफ the salinity. This is useful for water transport. Actually buoyancy means the ability or the tendency we can say of something to float in water. Mostly we can say that जो ships वगैरह होती है जब ये heavy ships वो सब जब चलती है water surface पर, so it just need a proper speed. और उसको जो है वो एक speed के साथ जो है वो run करने के लिए क्या होता है, बहुत सारा fuel लगता है. So I told you earlier that in previous lectures also I have explained that for this ships, these ocean currents are very important because ocean current, if they are in the same direction, so it accelerate the speed of the ship. Apart from that, salinity also plays an important role in this buoyancy. Buoyancy of seawater increases due to this increase in salt or salinity. Students, here you are given with one experiment. We'll just see to it. See,
Take 1.5 liter of water in a big container, put 100 grams salt in it and stir. After that, एक बड़ा सा आपको जो है वो कंटेनर लेना है जिसमें आपको 1.5 लीटर जो है वाटर ऐड करना है और उसी वाटर में आपको फिर 100 ग्राम सॉल्ट ऐड करना है. ओके, नाउ नेक्स्ट स्टेप. नाउ टेक 3 कंटेनर्स ऑफ सेम साइज, 3 इक्वल साइज के कंटेनर्स लेना है एंड टू आइडेंटिफाई देम पुट 3 डॉट्स ऑफ डिफरेंट कलर्स ऑन देम. अब 3 अलग अलग कंटेनर लेना है और तीनों का जो है हमको ऑब्जर्वेशन करना होगा डिफरेंट. सो फॉर दैट तीनों में डिफरेंस जो है वो हमको समझ में आए उसके लिए क्या करना है, तीनों पर कुछ अलग मार्किंग कर देना है या कुछ कलर लगा देना है अलग अलग टाइप का, सो दैट वी कैन आइडेंटिफाई द डिफरेंट ऑल थ्री डिफरेंट कंटेनर्स. ओके, आफ्टर दैट पुट द वाटर कंटेनिंग सॉल्ट इक्वली इन द 3 कंटेनर्स. मेक श्योर द कंटेनर्स आर हाफ एम्प्टी आफ्टर फिलिंग द वाटर. अब तीनों में क्या करना है, जो हमने वो एक बड़ा कंटेनर जो लिया था जिसमें हमने 1.5 लीटर के अंदर 100 ग्राम सॉल्ट ऐड किया था, वो जो हमारा लिक्विड है उसे क्या करना है, तीनों कंटेनर में इक्वली पोर करना है, ऐसा कि हाफ ऑफ द कंटेनर एम्प्टी रहे और हाफ जो है हम उसे वाटर से फिल करें, सॉल्टी वाटर से फिल कर दें. ओके, आफ्टर दैट टेस्ट द वाटर आउट ऑफ 3 कंटेनर्स. तीनों वाटर का जो तीनों कंटेनर में जो वाटर है उसको टेस्ट करना है. कीप 1 इन द सन आउटसाइड, कवर इट विथ मिशेड लिड. अब उसके बाद क्या करना है, हमने एक ही सेम क्वांटिटी वाटर और सेम क्वांटिटी सॉल्ट था, तीनों को टेस्ट किए, सो टेस्ट इज ऑलमोस्ट इक्वल. ऑलमोस्ट दैट मीन्स टेस्ट इज डेफिनेटली इक्वल, राइट, बिकॉज तीनों में जो है वो सेम लिक्विड का प्रपोर्शन है, सेम सॉल्ट का प्रपोर्शन है. वाटर और सॉल्ट का प्रपोर्शन क्या है, तीनों में इक्वल है, राइट. तो तीनों जो कंटेनर्स रहेंगे उनका सॉल्टी वाटर जो हम टेस्ट करेंगे तीनों कैसा रहेगा, बिल्कुल एज इट इज सेम होगा. नाउ अब तीन में से एक कंटेनर आपको लेना है एंड व्हाट यू नीड टू डू, यू जस्ट नीड टू कीप इट आउटसाइड द सन, यानी आपको बाहर ऐसी किसी प्लेस पर रखना है जहाँ पर डायरेक्ट सन रेज जो है उस पर रिसीव होती हो और उसे आपको क्या करना है, एक मिशेड लिड से उसको कवर कर देना है. ओके, नाउ नेक्स्ट वन, कीप द रिमेनिंग 2 इन द क्लासरूम. अब एक तो कंटेनर हमने बाहर जो है वो बिल्कुल डायरेक्ट सन रेज में रख दिया है, दो कंटेनर्स जो बचे हैं उनको कहाँ रखना है, यू जस्ट नीड टू कीप देम इन अ क्लासरूम, क्लासरूम में रखना है एंड कवर देम विथ नेट लिड्स 2, उसको भी नेट लिड से कवर कर देना है. पुट हाफ अ ग्लास ऑफ फ्रेश वाटर डेली इन वन ऑफ द कंटेनर इन द क्लासरूम. देखिए तीन में से एक कंटेनर हमने बाहर रख दिया है, डायरेक्ट सन रेज उस पर रिसीव हो रही है, दो कंटेनर हमने क्लासरूम में रखा. अब क्लासरूम में जो दो कंटेनर्स रखे हैं उनमें से भी एक में क्या करना है, डेली आपको हाफ ग्लास फ्रेश वाटर उसमें ऐड करना है एक कंटेनर में, और एक वैसा ही रहेगा उसमें कोई चेंजेस नहीं आएगी. ठीक है, तब तीनों कंटेनर जो है उनका प्रोपोर्शन जो है वो वाटर और सॉल्ट का चेंज हो चुका है, राइट. आफ्टर 3-4 डेज bring all the containers together. अब 3-4 दिन तक आपको ऐसे ही करते रहना है, एक जो है बाहर सनरेज की डायरेक्ट हीट रिसीव कर रहा है कंटेनर, एक जो है वो दो क्लासरूम में जो लेकर आए उनमें से एक के अंदर जो है हमने क्या किया, डेली जो है वो फ्रेश वाटर हाफ ग्लास ऐड करते चले गए, और जो तीसरा कंटेनर है उसको हमने जैसा रखा था वैसे ही रखा है, उसके अंदर हमने कोई चेंजेस नहीं की. 3-4 दिन के बाद आपको क्या करना है, जस्ट ब्रिंग आउट ऑल द कंटेनर्स टुगेदर, तीनों को साथ में लेकर आना है एंड ऑब्जर्व द लेवल ऑफ वाटर इन ऑल द 3 कंटेनर्स, और तीनों में वाटर का जो है लेवल ऑब्जर्व करना है. टेस्ट द वाटर इन ऑल द 3 कंटेनर्स, फिर तीनों का वाटर भी टेस्ट करना है, बिकॉज जब हमने तीनों का रखा था तो रखने से पहले हमने वाटर टेस्ट किया था तो वो टेस्ट वॉज सिमिलर. अब टेस्ट करना है कि उनके टेस्ट में क्या चेंजेस आई है, वाटर लेवल में क्या चेंजेस आई है एंड एक्सपीरियंस द डिफरेंस इन टेस्ट, राइट अबाउट ऑल द 3 टेस्ट इन 1 लाइन ईच, और तीनों को ऑब्जर्व करके फिर तीनों के बारे में डिटेल जो है वो ऑब्जर्वेशन नोट डाउन करके लिखना है. हियर रिलेटेड टू दिस एक्सपेरिमेंट क्वेश्चंस आर गिवन, इन विच कंटेनर हैज़ द वाटर इंक्रीज्ड और डिक्रीज, कौन से कंटेनर में वाटर इंक्रीज हुआ या किस में डिक्रीज हुआ, वट कुड बी द रीज़न बिहाइंड द डिक्रीज इन और इंक्रीज, अगर इंक्रीज हुआ तो क्या रीज़न से इंक्रीज हुआ, डिक्रीज हुआ तो वट इज़ द रीज़न बिहाइंड दैट, एंड वट कुड बी द रीज़न बिहाइंड द लो एंड हाई सैलिनिटी ऑफ वाटर इन दैट कंटेनर, और सॉल्ट का टेस्ट यानी कि सॉल्ट का प्रपोर्शन जो है वो भी क्या हुआ कंटेनर्स में अगर चेंज हुआ है तो उसके चेंज होने का क्या रीज़न था. सो स्टूडेंट्स आई होप सो दैट आपको थोड़ा तो समझ में आ गया होगा कि वट इज़ द रीज़न बिहाइंड ऑल दीज क्वेश्चन,
कि इनका क्या आंसर हो सकता है. लेट मी एक्सप्लेन टू यू वंस. सी वाटर इन द कंटेनर ए इज लेस देन व्हाट इज व्हाट इट वाज 5 days बिफोर. 3 to 4 days या 5 days बाद जब हमने देखा तो उसमें क्या हो गया, पानी जो है कंटेनर ए में जो था, कंटेनर ए कहाँ रखा था हमने, वी हैव केप्ट इट इन द डायरेक्ट सन रेज, आउटसाइड रखा था हमने जहाँ पर सन रेज रिसीव हो रही थी. तो 3-4 दिन पहले जितना उसमें वाटर था उससे क्या हो गया, उसका वाटर का प्रोपोर्शन डिक्रीज हो गया. इट इज़ बिकॉज ऑफ द इवेपरेशन. ऐसा क्यों हुआ, बिकॉज ऑफ द इवेपरेशन. सन से हीट जो है वो डायरेक्टली रिसीव हो रही है वाटर को, एंड एज इट रिसीव्स डायरेक्ट हीट फ्रॉम द सन, वाटर गेट इवेपरेटेड एंड इट रिजल्ट्स इन टू द डिक्रीज इन द वाटर लेवल इन कंटेनर. ओके, वाटर इन कंटेनर बी इज ऑल्सो लेस देन द फर्स्ट डे. बी में जो है, कंटेनर बी में जो है वो क्या हुआ, फर्स्ट डे के कंपेयर में वाटर का लेवल थोड़ा सा डिक्रीज हुआ, बट नॉट मच, लेकिन बहुत ज़्यादा लेवल जो है वो कम नहीं हुआ, बहुत ही थोड़ा सा जो डिफरेंस आया. इट इज़ बिकॉज द लॉस ऑफ वाटर ड्यू टू इवेपोरेशन वॉज लेस एज कंटेनर वॉज केप्ट इन द रूम. क्यों ऐसा हुआ कि इवेपोरेशन तो हुआ यानी वाटर लेवल कम तो हुआ, लेकिन बहुत ही कम डिफरेंस आया. द रीज़न बिहाइंड इट इज़ दैट द वाटर वॉज केप्ट इन द रूम. रूम में जो है वो इवेपोरेशन का प्रोसेस बहुत स्लो था, तो बहुत कम वाटर जो है क्या हुआ, डिक्रीज हुआ. ओके, एंड वाटर इन कंटेनर सी हैज़ इंक्रीज्ड एज हाफ अ ग्लास ऑफ द फ्रेश वाटर वॉज एडेड डेली इन दिस कंटेनर. और जो सी कंटेनर था जिसमें हम डेली क्या कर रहे थे, हाफ ग्लास फ्रेश वाटर ऐड करते जा रहे थे, तो उसमें क्या हुआ, वाटर लेवल जो है जो एक्चुअली हमने रखा था फर्स्ट डे उससे क्या हुआ, इंक्रीज हुआ. यानी कि जितना इवेपोरेशन नहीं होता था उससे ज़्यादा था हम उसे फ्रेश वाटर ऐड करते जा रहे थे, है ना. सो देयर इज बिकॉज ऑफ दिस सी जो कंटेनर था उसमें क्या हुआ, वाटर लेवल जो है वो इंक्रीज हुआ. अगर हम सॉल्ट के प्रोपोर्शन के हिसाब से बात करें, सो वाटर इन कंटेनर ए इज़ मोर सॉल्टी. क्यों ज़्यादा सॉल्टी होगा, बिकॉज डायरेक्ट सन रेज रिसीव हुई, वाटर जो है ऑलमोस्ट इवेपरेट हो गया, बाकी क्या बचा कंटेनर में, सॉल्ट बचा. तो जो थोड़ा सा पानी बाकी रह गया उसके अंदर, उसमें सॉल्ट का प्रोपोर्शन ज़्यादा है, दैट मीन्स वाटर इज़ वेरी लेस एंड सॉल्ट प्रोपोर्शन इज़ हाई. देयरफॉर वाटर इज़ मोर सॉल्टी इन कंपेयर टू बी एंड सी कंटेनर. एंड इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट कंटेनर बी, तो ए के कंपेयर में उसका सॉल्टी कैसा रहेगा, उसका उसकी सैलिनिटी क्या होगी, थोड़ी सी कम होगी. ए की बहुत ज़्यादा, बी की थोड़ी कम. एंड सी जो कंटेनर जिसमें हम डेली फ्रेश वाटर ऐड कर रहे थे, इन दैट वी कैन सी दैट सैलिनिटी ऑफ द कंटेनर सी इज़ लेस एज हाफ अ ग्लास ऑफ फ्रेश वाटर वॉज एडेड डेली इन द कंटेनर. ऑलरेडी जो है जितना उसके अंदर वो सेल वाटर और सॉल्ट था, उसमें वाटर का प्रोपोर्शन क्या होते जा रहा है, डेली इंक्रीज होते जा रहा है. सो द प्रोपोर्शन ऑफ वाटर इज मोर एंड द प्रोपोर्शन ऑफ सॉल्ट इज़ वेरी लेस. सो इन कंटेनर सी वी कैन से दैट द सैलिनिटी इज़ वेरी लो. सो लाइकवाइज आई होप सो दैट दिस एक्सपेरिमेंट इज अंडरस्टूड बाई यू ऑल. ए बी एंड सी, वॉट इज़ द डिफरेंस. एक्चुअली दिस हैपन्स इन रियल लाइफ टू, कि जो सीज और ओशंस होते हैं, If it receives direct heat, यानी equatorial areas है, temperature ज़्यादा है, so because of that evaporation process is more, it results to the high salinity. पानी ज़्यादा evaporate हो जाता है, salt ज़्यादा नीचे बाकी रह जाता है, तो वहाँ पर क्या होती है, ऐसे sea या ocean में salinity जो है वो ज़्यादा होती है. In compare to that, ऐसे places जहाँ पर sun rays जो है वो बहुत ज़्यादा receive नहीं होती है, बहुत ज़्यादा उसकी intensity नहीं होती, तो वहाँ evaporation का process slow होता है, just like B container. तो इसलिए वहाँ पर क्या होता है, evaporation slow है तो salinity भी जो है क्या होगी, moderate होगी, not too high, not too low. But ऐसे seas और oceans जहाँ पर fresh water जो है वो daily add होता रहता है, यानी कि वाटर बॉडीज से जो है वो क्या होता है, फ्रेश वाटर जो है वो आकर मिक्स होता रहता है, अदर वाटर बॉडीज से जो है वाटर आकर उस सी या ओशन में मिक्स होता रहता है, तो उसका सैलिनिटी का लेवल क्या हो जाता है, फिर लो हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है. सो जस्ट टू गिव एंड प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग अबाउट ऑल दीज डिफ्रेंशिएशन इन सीज एंड ओशन, वाई द सॉल्ट प्रोपोर्शन इज मोर और लेस, दैट मीन्स वी हैव ऑलरेडी लर्न दैट द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द salt in ocean and sea, that means the salinity is uneven. So why it is so? Because of this
एक्चुअली ऑल दीज फैक्टर्स कि जैसा हमने अभी ये कंटेनर्स में लेकर हमने वाटर का एक्सपेरिमेंट किया, एक्चुअली रियल लाइफ में भी जो है यही सारे एक्सपीरियंस जो है वो ओशंस और सीज के साथ होते हैं, एंड बिकॉज ऑफ दिस इट रिजल्ट्स इनटू द अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैलिनिटी. सो इन सीज वेयर द रेट ऑफ इवेपरेशन इज हाई देन द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर सैलिनिटी इज हाई. फ्रेश वाटर का सप्लाई बहुत कम है लेकिन इवेपरेशन बहुत ज़्यादा है, सैलिनिटी कैसी रहेगी वहाँ की, ज़्यादा रहेगी. इन सीज वेर द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर एक्सीड द रेट ऑफ इवेपरेशन सैलिनिटी इज लो. ऐसे सी जहाँ पर फ्रेश वाटर का सप्लाई ज़्यादा है और इवेपरेशन कम है तो वहाँ पर सैलिनिटी ज़्यादा होती है. एंड थर्ड बट नॉट द लीस्ट इज सैलिनिटी इज नॉट अफेक्टेड मच इन सीज वेर बोथ द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर एंड इवेपरेशन ऑफ वाटर इज लो. ऐसे प्लेसेस जहाँ पर दोनों भी ऑलमोस्ट क्या है ज़्यादा इफेक्टेड नहीं होता, यानी कि फ्रेश वाटर का सप्लाई और रेट ऑफ इवेपरेशन दोनों भी कम है तो वहाँ पर क्या ऐसा रहता है, सैलिनिटी पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता. ओके, थिंक अबाउट इट, इट वी इफ वी कलेक्ट ऑल द सॉल्ट इन द ओशन इट्स वेट विल बी 120 मिलियन टन. अगर हम सारे ओशन का सॉल्ट जो है वो कलेक्ट करते हैं, ये आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए दिया है कॉलम, तो सॉल्ट जो है वो कितना रहेगा, सॉल्ट का वेट कितना रहेगा, 120 मिलियन टन्स. इफ़ वी स्प्रेड इट ऑन द अर्थ, अगर हम पूरे इतने 120 मिलियन सॉल्ट को जो है टन 120 मिलियन टन सॉल्ट को अगर हम पूरे अर्थ पर स्प्रेड करते हैं, इट विल फॉर्म अ 150 मीटर थिक लेयर. पूरी अर्थ पर स्प्रेड होने के बाद भी उसकी लेयर कितनी मोटी रहेगी, 150 मीटर थिक लेयर फॉर्म होगी. दैट मींस ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट टू द 40 स्टोरीड बिल्डिंग. 40 फ्लोर की बिल्डिंग होती है ना जितनी हाइट की, उतना जो है वो थिक लेयर फॉर्म होगा सॉल्ट का. जस्ट इमेजिन कितना बड़ा टावर, कितना हाइटेड टावर फॉर्म हो जाता है उसका. फ्रॉम वेयर हैव दिस सॉल्ट कम इन द सी, तो ये सी में एक्चुअली सब सॉल्ट कहाँ से आता है आप, मतलब ये सुनकर ही आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि 120 मिलियन टन सॉल्ट जो है वो सीज और ओशन से पूरा कलेक्ट हो सकता है, और अगर हम उसको पूरे अर्थ के यानी पूरे लिथोस्फीयर पर अगर हम उसको स्प्रेड करते हैं तो 40 स्टोरेज जितनी बिल्डिंग होती है, यानी कि 40 फ्लोर की जितनी बिल्डिंग होती है उतनी डेप्थ की उतने हाइट तक का जो है पूरा एक लेयर फॉर्म होगा सॉल्ट का, इतनी ज़्यादा जो है डेप्थ का. तो ये कितना ओशन से हमको जो है वो कितना सारा सॉल्ट मिलता है, तो एक्चुअली ये सॉल्ट हमको कहाँ से मिलता है, थिंक अबाउट इट स्टूडेंट्स. आई विल गिव यू द आंसर इन माय नेक्स्ट वीडियो. ओके, आप सोचिए इसके बारे में. एंड हियर यू आर गिवन विथ वन मोर कॉलम, ऑलवेज रिमेंबर हाउ इज द सैलिनिटी ऑफ द सी वाटर मेजर्ड. सैलिनिटी जो होती है सी वाटर की कैसे मेजर की जाती है. So, the weight of all the dissolved salt in water in ratio of parts per thousand of water is called the salinity of sea water. Mostly हम क्या करते हैं, कोई भी चीज़ें जो है वो परसेंटेज में या डिग्री में कैलकुलेट करते हैं. यहाँ पर सॉल्ट के कैलकुलेशन के लिए क्या यूनिट यूज़ होती है, पर थाउजेंड, यानी कि सॉल्ट इन वाटर इन टू द रेशियो ऑफ पार्ट पर थाउजेंड ऑफ वाटर. इस तरह से क्या होता है, सैलिनिटी को जो है मेजर किया जाता है. और देखिए इसके लिए सिंबल यूज़ हुआ है, परसेंटेज के लिए जो हम लोग लिखते हैं एक स्लैश वाली लाइन होती है और उसके ऊपर नीचे जो डॉट होते हैं, तो इसके आगे ऊपर की तरफ एक डॉट और नीचे की तरफ दो डॉट होते हैं. पर थाउजेंड, थाउजेंड के तीन जीरो जो है इस तरह से होते हैं, ठीक है, इसे पढ़ते हैं पर थाउजेंड. फॉर एग्जाम्पल इफ़ द वेट ऑफ डिजॉल्व सॉल्ट इज थाउजेंड ग्राम, दैट मीन्स 1 kg of sea water is 40 gram, then the salinity is 40 per thousand. अगर 1 kg जो है वो salt है 40 gram sea water में, तो हम उसको कैसे लिखेंगे, 40 per thousand. Okay? And for the measurement of this salinity, we can use different instruments. Different instruments are being used for the measurement of this salinity. They are hydrometer, refractometer and selenometer. All these are used to measure salinity. See, this is hydrometer, this is refractometer and selenometer are of two type actually. एक जो है वो sensor वाला है ये, और ये जो है direct selenometer है. So all these instruments are being used for the measurement of salinity. Thank you students.